السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جناب، آغاز کرتے ہیں رسٹ ایمبیڈڈ ڈسکوری بک کے چپٹر نمبر 4 کا. اور رسٹ ایمبیڈڈ ڈسکوری بک جو ہے وہ اویلیبل ہے tinyurl.com/rdispwk اس یو آر ایل پہ. اس یو آر ایل پہ آپ جائیں تو یہ آپ کو ریڈائریکٹ کر دے گا رسٹ کی ایمبیڈڈ ڈسکوری بک کے آفیشیل پیج کے اوپر جو کہ شیئرڈ ہے کریٹو کامن لائسنس کے انڈر. تو جناب ہم نے پہلے 3 چیپٹر اس بک کے کور کر لیے اور اب ہم جس لیول پہ ہیں وہ ہے کہ ہم نے اپنے رسٹ کے تمام ایمبیڈڈ ٹولس انسٹال کر چکے ہیں اور اب ہم بالکل ریڈی ہیں رسٹ کی ایمبیڈڈ پروگرامنگ کرنے کے لیے. لیکن یہ جو چیپٹر نمبر 4 ہے یہ ایک بار پھر اوور ویو دیتا ہے آپ کو آپ کے اس ہارڈ ویئر کا جو آپ اس بک کے دوران استعمال کریں گے. حالانکہ کم و بیش سیم اسی طرح کا ہے جس طرح سے آپ آلریڈی چیپٹر نمبر 2 میں پڑھ چکے ہیں, لیکن چونکہ اس بک میں دیا ہوا ہے تو ہم اس کو ذرا جلدی سے گو تھرو کر لیں گے. جناب سب سے پہلی ڈیوائس جو ہم یوز کریں گے وہ ہے STM32F3 ڈسکوری بورڈ, اور اس کے اندر جو سب سے مین کمپوننٹ ہے وہ ہے اس کا مائکرو کنٹرولر. ٹھیک ہے, اور وہ جو اس کا مائکرو کنٹرولر ہے وہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا یہاں پہ. ٹھیک ہے, تو یہ جو پوائنٹ ہے یہ ہے اس کا مائکرو کنٹرولر. ٹھیک ہے, جہاں پہ سٹار سا نظر آ رہا ہے, جہاں پہ اس وقت میرا ماؤس ہے. تو جناب یہ جو STM32F3 ہے یہ کیا ہے؟ اس کورس میں ہم اس کو ریفر کریں گے F3 کے طور پہ. اس کا جو پورا نام ہے STM32F3, اس کی جگہ ہم یوز کریں گے اس کو F3. تو اس کے اندر مندرجہ ذیل کمپوننٹ جو میجر ہیں وہ لگے ہوئے. ویسے تو اس پہ سینکڑوں یا ہزاروں کمپوننٹ اٹیچ ہیں, بٹ جو میجر میجر ہیں وہ مندرجہ ذیل ہیں. ایک تو مائکرو کنٹرولر ہے, وہی والا جو میں نے بھی تھوڑی دیر پہلے آپ کو اس میں بلیک سے کلر کا ہائی لائٹ کیا. کچھ ایل ای ڈیز ہیں اور ان میں سے کچھ تو سمپل لگی ہوئی ہیں بورڈ کے اوپر, اور 8 ایل ای ڈیز جو ہیں نا وہ ایک کمپس کی فارمیشن میں انہوں نے الائن کی ہوئی ہیں, گول سے ایک وے میں لگی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے, 2 بٹنس لگے ہوئے ہیں اس کے اوپر, 2 یو ایس بی کی پورٹس ہیں, ایک انٹرنل ایکسیلرومیٹر لگا ہوا ہے, ایک میگنومیٹر لگا ہوا ہے اور ایک گائروسکوپ لگی ہوئی ہے. یہ 3 سینسرز لگے ہوئے ہیں. اب ان کی ڈیٹیلس کے ہیں آپ یہاں سلائڈ کی اگر کاپی جب آپ کو ملے گی تو آپ اس کی پی ڈی ایف فارم میں یہاں کلک کریں تو یہ آپ کو وکیپیڈیا کے ریلیونٹ پیجز پہ لے جائے گا, یا اگر آپ خود بھی وکیپیڈیا پہ یا گوگل پہ جا کے مائکرو کنٹرولر, ایکسیلرومیٹر, میگنومیٹر اور گائروسکوپ کو سرچ کریں تو آپ کو ان کی ڈیٹیلس پتا چل جائیں گی. ٹھیک ہے, یہ کیا ہوتے ہیں, یہ سینسر اور کس چیز کو میئر کرتے ہیں اور کس طرح سے کام کرتے ہیں. تو جناب ان سب کمپوننٹ میں سے جو سب سے موسٹ امپورٹنٹ چیز جس سے ہمارا میجر کنسرن ہے وہ ہے مائکرو کنٹرولر. اس مائکرو کنٹرولر کو ایم سی یو بھی کہتے ہیں. ایم سی یو مخفف ہے مائکرو کنٹرولر یونٹ کا, لیکن ہم اس کو ڈیورنگ کورس یا تو ایم سی یو کہا کریں گے یا مائکرو کنٹرولر کہا کریں گے. ٹھیک ہے, ان کا مطلب ایک ہی ہوگا. اور یہ وہ لارج بلیک کلر کا اسکوئر تھا وہ جو ابھی آپ کو میں نے ہائی لائٹ کیا تھا کہ وہ جو آپ کے بورڈ کے اوپر ہے وہ بیسیکلی وہ جو کمپوننٹ ہے وہ ہے یہ مائکرو کنٹرولر یونٹ. اور اس مائکرو کنٹرولر یونٹ کے اندر آپ کا کوڈ جو ہے نا وہ رن ہو رہا ہوگا. ٹھیک ہے, اور جب ہم کہتے ہیں نا ہم اس بورڈ کی پروگرامنگ کر رہے ہیں تو ہم ایکچولی یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم اس بورڈ کے اندر لگے ہوئے مائکرو کنٹرولر کی پروگرامنگ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ کچھ کنونشنز ہیں جو کہ ہم یوز کریں گے ڈیورنگ ایمبیڈڈ کے اپنے اس کورس میں. تو اس جو بورڈ جو اس مائکرو کنٹرولر جو اس بورڈ کے اندر لگا ہوا ہے STM32F3 کے اندر, اس کے چاروں طرف 100 پنز ہیں اس بورڈ کی نا. ٹھیک ہے, وہ چھوٹے چھوٹے آپ دیکھیں وہ اس تصویر کو دوبارہ سے لے کر آتے ہیں بورڈ کی. تو دیکھیں اس کے اراؤنڈ نا یہ چھوٹی چھوٹی سی نا یہ میٹالک سی کچھ لائنز نظر آ رہی ہیں آپ کو, یہ چاروں طرف ہیں اس کی نا. تو یہ بیسیکلی پنس ہیں 100, اور ان پنس کی مدد سے یہ جو بورڈ کے ساتھ یہ مائکرو کنٹرولر کنیکٹڈ ہے. ٹھیک ہے,
और ये क्या करती है, ये डाटा फ्रॉम बोर्ड टू माइक्रो कंट्रोलर या फ्रॉम माइक्रो कंट्रोलर टू बोर्ड प्रोवाइड कर रही होती है, ठीक है। और इस एमसीयू में ये कैपेबिलिटी है कि ये डायनेमिकली ऑल्टर कर सकता है इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज ऑफ द पिन, यानी कि वो जो 100 पिन्स है ना, ये माइक्रो कंट्रोलर उनको रन टाइम पे जब आप बोर्ड को यूज कर रहे हो, जब आप बोर्ड को प्रोग्राम कर रहे हो, तो उस प्रोग्राम की मदद से ये उन पिन्स को ऑन एंड ऑफ कर सकता है। चाहे तो उनको ऑफ कर दे तो वो बोर्ड से जो कनेक्शन है उन पिन्स के थ्रू माइक्रो कंट्रोलर का, वो बंद हो जाएगा, और अगर ऑन कर दे तो वो उस पे सर्किट या सिग्नल जाना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो ये बिल्कुल काम उसी तरह से कर रहा होता है जैसे ना एक लाइट स्विच काम कर रहा होता है। तो हम क्या करते हैं, हम स्विच को बंद करते हैं तो लाइट बंद हो जाती है, स्विच को ऑन करते हैं तो लाइट ऑन हो जाती है। इसी तरह से हम इसकी जो पिन्स हैं, ये जो 100 लेग्स हैं इसकी माइक्रो कंट्रोलर की, इनको कंट्रोल करेंगे प्रोग्रामेटिकली। अगर हम उनको ऑन कर देंगे तो उन पिन्स में से करंट फ्लो होना शुरू हो जाएगा, और उससे आगे जो भी चीज लगी है वो एक्टिवेट हो जाएगी, ऑन हो जाएगी। अगर हम उनको बंद कर दें तो चीज बंद हो जाएगी। और ये उल्टा काम भी कर सकती है। उल्टा काम कैसे है कि ये बाहर की किसी डिवाइस से सिग्नल लेके या डाटा लेके माइक्रो कंट्रोलर को भी फीड कर सकती है। तब तो भी यही काम होगा कि अगर हम उस पिन को ऑन करेंगे तो ये डाटा रिसीव करना शुरू कर देगा, पिन को ऑफ करेंगे तो डाटा रिसीव करना बंद कर देगा। अच्छा, अब क्या होता है कि जब ये जो माइक्रो कंट्रोलर्स हैं, ये तो बेतहाशा किस्म के, बेतहाशा कंपनीज के अवेलेबल है मार्केट में, तो हर जो कंपनी है वो एक अपना पार्ट नंबर की स्कीम यूज करती है डिफरेंट तरह की, और उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन फिर आप उस पार्ट नंबर के थ्रू सर्च करते हैं, ठीक है। तो ये जो हमारा एमसीयू है ना, इसका पार्ट नंबर है STM32F303VCT6, ठीक है। तो ST जो है वो बेसिकली इसके जो शुरू में आ रहा है STM, तो STM बेसिकली ST माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स उस कंपनी का नाम है जो कि ये मैन्युफैक्चर कर रही होती है बोर्ड भी और माइक्रो कंट्रोलर भी। और आगे फिर उसका पूरा वो पार्ट नंबर 32F303VCT6 है, ठीक है। तो आप अगर ST की वेबसाइट पे चले जाएं, गूगल पे चले जाएं, और वहां पे आप STM32F303VCT6 को सर्च करें, तो आपको इससे रिलेटेड डिटेल्स, डॉक्यूमेंटेशन, इसके डेटा शीट्स वगैरह वगैरह चीजें मिलना शुरू हो जाएंगी, ठीक है। तो अगर आप ST की साइट के ऊपर जाके आप इसको सर्च करें तो आपको पता चलेगा कि ये जो STM32 में है ना, M32, ये बता रहा है कि बेसिकली, यानी कि वहां पे ST वालों के डिफरेंट तरह के कोड्स आ रहे होंगे ना, डिफरेंट तरह के पार्ट्स के। तो इस पूरे कोड में ST तो हो गया ST कंपनी का नाम, M32 बता रहा है कि ये ARM बेस्ड 32 बिट माइक्रो कंट्रोलर है। अगर यहाँ पे M64 होता तो पता चलता कि 64 बिट माइक्रो कंट्रोलर है, ठीक है, ARM बेस्ड। तो यहाँ पे M32 लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि 32 बिट ARM बेस्ड माइक्रो कंट्रोलर है। उसके बाद लिखा है F3। F3 रिप्रेजेंट करता है कि ये माइक्रो कंट्रोलर उनकी जो F3 फैमिली है उस सीरीज का ये माइक्रो कंट्रोलर है, ठीक है। और ये जो सीरीज थी इसके अंदर जो MCU थे वो कॉर्टेक्स M4 प्रोसेसर के डिजाइन पे बने हुए थे, ठीक है। तो ST हो गया कंपनी का नाम, M32 हो गया 32 बिट ARM बेस्ड माइक्रो कंट्रोलर, और F3 इसकी सीरीज का नाम हो गया, ठीक है। तो आगे फिर जो 303 है, फिर 304 होगा, फिर 400 की सीरीज होगी, इस तरह करके फिर F3 की जो सीरीज है उसमें 0302 वगैरह चल रहे होंगे, इसी तरह F4 की सीरीज आ जाएगी। तो ये जो F3 है वो शो कर रहा है मेन सीरीज F3, और आगे 03VCT6 उसकी सब कैटेगराइजेशन है, ठीक है। तो उससे उसमें वो वेरिएशन आ रही होती है कि रैम साइज चेंज होगा, तो वो जो 03VCT6 है उसकी जगह कुछ और आ रहा होगा, ठीक है। तो वो अभी हमारा मेन कंसर्न नहीं है, हमारा जो मेन कंसर्न था वो F3 तक था। अच्छा, उसके बाद जो सेकंड डिवाइस हमने यूज करनी होगी वो है सीरियल मॉड्यूल, जिसकी तस्वीर आपके सामने नजर आ रही है, और फिर मैं बताता चलूं कि ये हमारे लिए ऑप्शनल है। अगर हमारे पास ओल्डर वेरिएंट ऑफ द डिस्कवरी बोर्ड है F3 की, तो हमें
माइक्रो कंट्रोलर से यूएसबी के थ्रू सीरियल के थ्रू डेटा एक्सचेंज करने के लिए हमें इस डिवाइस को सीरियल टू यूएसबी मॉड्यूल को इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये मॉड्यूल बेसिकली आपके कंप्यूटर से यूएसबी केबल के थ्रू कनेक्ट होगा और आगे ये आपकी पिन से कनेक्ट हो जाएगा माइक्रो कंट्रोलर की। लेकिन अगर आपके पास जो नए वर्जन वाले बोर्ड हैं इसके, तब आपको इस सीरियल मॉड्यूल की जरूरत नहीं है। उसकी वजह यह है कि इस बोर्ड की नई रिवीजंस में उन्होंने ये फंक्शनैलिटी इसके अंदर यूएसबी टू सीरियल वाली बिल्ट इन कन्वर्टर इसके अंदर बोर्ड के अंदर ही एम्बेड कर दी है, और वो यूज करता है उसकी USART1 को पिन नंबर PC4 और PC5 पे। तो अगर आप PC4 और PC5 पे कनेक्ट हों सीरियल कम्युनिकेशन के थ्रू, तो वो डाटा आप बोर्ड को दे भी सकते हैं, ले भी सकते हैं, ठीक है। इस सीरियल कम्युनिकेशन की सारी इंटरफेसिंग हम इस बुक के चैप्टर नंबर 10 और 11 में डिस्कस करेंगे। तो ये जो मॉड्यूल है सीरियल वाला मॉड्यूल, ये ऑप्शनल है, ये उन लोगों के लिए है जिन लोगों के पास पोर्ट की पुरानी वाली वर्जन है, पुराना वाला वर्जन है। नए वाले वर्जन में आपको इसकी जरूरत नहीं है, उसकी जगह आप पिन नंबर PC4 और PC5 यूज करके वही सेम इफेक्ट हासिल कर सकते हैं, ठीक है। इसकी भी आप देखें, इसकी भी यानी कि यहाँ पे कनेक्टिविटी के हवाले से ये बेसिक लेवल का एक सीरियल मॉड्यूल है, जो कि इस साइड पे आपके कंप्यूटर के साथ यूएसबी से कनेक्ट हो जाएगा, और इस साइड पे आप ये देख लें पिन्स दी हुई हैं, तो यहाँ से ये TX और RX के थ्रू ये आपके इस बोर्ड से कम्युनिकेट करेगा, ठीक है। लेकिन चूंकि ऐसे लोग जिनके पास नई रिवीजंस हैं, वो उनको इसकी जरूरत नहीं रहेगी, वो डायरेक्ट पिन नंबर PC4 और PC5 को यूज कर लेंगे। लेकिन अगर आप ये ले चुके हैं तो परेशान होने की बात इसलिए नहीं है कि ये तो F3 बोर्ड है ना, इसके अंदर तो उन्होंने बिल्ट इन सपोर्ट दे दी। अगर आप बाद में कोई और बोर्ड यूज करते हैं प्रोग्रामिंग के लिए, लाइक Arduino यूज कर लेते हैं या फिर और, तो ऐसी सूरत में आपको फिर वो सीरियल कम्युनिकेशन के लिए उसकी जरूरत रहेगी उस मॉड्यूल की, तो वो जाया नहीं जाएगा। और इवन देन अगर आपने नया वाला बोर्ड ले लिया, इवन देन आप उसको इसके थ्रू भी कम्युनिकेट करवा के दे सकते हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है। उसके बाद जो थर्ड मॉड्यूल या हार्डवेयर का पार्ट है वो है ब्लूटूथ मॉड्यूल, और ये जो आपके सामने नजर आ रहा है इसका ये उसका HC5 ब्लूटूथ मॉड्यूल है। इसमें दो मॉड्यूल आपको मार्केट से मिलेंगे, एक HC5 है, एक HC6 है। इसमें फर्क सिर्फ इतना सा है कि HC5 जो है वो एज ए सर्वर और एज ए क्लाइंट दोनों एक्ट कर सकते हैं, यानी कि आप चाहें तो इस मॉड्यूल को एज ए सर्वर एक्ट करवा के दूसरी डिवाइसेस से कनेक्ट हो सकती हैं, या ये यूज करते हुए आप किसी दूसरी सर्वर ब्लूटूथ की डिवाइस से कनेक्ट हो सकते हैं। जबकि HC6 में ये दोनों फंक्शनैलिटीज नहीं है, वो सिर्फ एज ए क्लाइंट के तौर पे काम कर सकते हैं और किसी ब्लूटूथ के सर्वर से कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। तो ये जो आपके सामने स्क्रीन में नजर आ रहा है ये है HC5 वर्जन ऑफ द ब्लूटूथ मॉड्यूल, ठीक है। और ये मॉड्यूल वही सेम काम करेगा जैसा कि सीरियल मॉड्यूल काम कर रहा था, कि ये डाटा आपका वो जो है बोर्ड से कम्युनिकेट करने के लिए इस्तेमाल होगा। फर्क क्या होगा कि वो जो सीरियल मॉड्यूल है वो केबल्स के थ्रू कनेक्ट होता है, जबकि उसकी जगह जो ब्लूटूथ मॉड्यूल है ये ब्लूटूथ इंटरफेस पे वायरलेसली कनेक्ट होगा आपके इस बोर्ड से, और डाटा इन एंड आउट करेगा। और जो ब्लूटूथ की इंटरफेसिंग है वो हम इस बुक के चैप्टर नंबर 12 और 13 में डिस्कस करेंगे, ठीक है जी। तो यहाँ तक कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ लीजिए, अदरवाइज फिर नेक्स्ट वीक नेक्स्ट लेक्चर में हम बाकायदा प्रोग्रामिंग का आगाज करेंगे अल्लाह ताला के बाबरकत नाम के साथ। चलें जी, थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।